हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं किशोर। वेलकम टू द माय यूट्यूब चैनल आपका मेन गैजेट। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोग मेरे चैनल पे नए आए हो तो मेरे चैनल में सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जो पास में होता है उसको प्रेस करके ऑल कर देना। उसके बाद लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर देना। क्यों मैं बोला, मैं जब नया नया वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास नोटिफिकेशन चला जाए। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है हॉनर बैंड 5i, जो बैंड होता है उसका अनबॉक्सिंग करेंगे। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है हॉनर बैंड 5i। सो फ्रेंड्स, इसका आज अनबॉक्सिंग करेंगे। सो फ्रेंड्स, इसका अंदर क्या क्या है देख लेंगे कुछ देर बाद। ये हॉनर बैंड 5i, इसके पीछे कुछ डिस्क्रिप्शन है। सो फ्रेंड्स, इसको फोन में कनेक्ट करना पड़ेगा। उसके पहले मैं बोल दूं, इस कनेक्ट करने से पहले आपको फोन में एक हॉनर का एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग इसको फोन में कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें बहुत कुछ है, आगे आप लोग देख सकते हो। मेरी तबीयत खराब है इसलिए मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ अभी। आप लोग देख सकते हो क्या क्या होता है।
सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहाँ पर ही खत्म होता है। आप लोगों को कैसा लगा Honor Band 5i कमेंट करके जरूर बोलना। उसके बाद लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहाँ पर ही खत्म होता है।